Hello, morning friends. Myself Jatin Dave from Asapura School, and welcome all of you once again, dear students. Aaj, chapter number 9, algebraical expression and identities. Isme hum discuss karne ja rahe hain 9.8 articles, multiplying a monomial by a polynomial. Exercise 9.3. जो हमने प्रीवियस वीडियो में शुरू किया था और क्वेश्चन नंबर 1, 2 और 3 को एक्सप्लेनिंग किया था, आज उस एक्सरसाइज को कंटिन्यू करेंगे क्वेश्चन नंबर 4 और 5 के साथ। डियर स्टूडेंट्स, दिस इज अवर कंटिन्यू 5th एक्सप्लेनेशन वीडियो फ्रॉम द लेसन 9, अल्जेब्रिकल एक्सप्रेशन एंड आइडेंटिटीज। सो लेट्स स्टार्ट विथ अवर टॉपिक, मल्टीप्लाइंग अ मोनोमियल बाय पॉलीनोमियल। लेट्स रिवीजन एक्सरसाइज 9.3 क्वेश्चन नंबर 4। हियर टू क्वेश्चंस इज अवेलेबल एंड वन ऑफ द क्वेश्चन हियर वी डिस्कस। क्वेश्चन नंबर 4.a, सिंपलीफाई 3x इन ब्रैकेट 4x - 5 + 3 एंड फाइंड इट्स वैल्यू फॉर x इज इक्वल टू 3 and x is equal to 1 by 2. So first of all, we simplify the polynomials. Here we see that 3x multiplied by bracket 4x minus 5 is 3. That means 4x minus 5 is the binomial and 3x is the monomial. So first operation is multiplying monomial by binomial and simplify with the terms. So 3x multiplied by bracket 4x minus 5 plus 3. That means 3x is multiplied by 4x, 3x is multiplied by 4x minus 3x is also multiplied by 5, 3x multiplied by 5 plus 3. Now 3x into 4x, first of all, numerical multiplication is 3 4s are 12. X multiply x is equal to x square minus, once again from the second bracket, 3 multiply by 5 is equal to 15 and multiply with x plus 3. So finally we get 12x square minus 15x plus 3. This is the simplification of 3x minus 4x into bracket 4x minus 5 plus 3. Now we find out the values for x is equal to 3 and x is equal to 1 by 1. तो सबसे पहले जो हमारे पास ट्राइनोमियल है, पॉलीनोमियल है, ये पॉलीनोमियल है 12x square minus 15x plus 3। सबसे पहले हम फाइंड आउट करेंगे x is equal to 3 के लिए यहाँ पर वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो 12 into bracket x square minus 15 into bracket x plus 3। अब जहां जहां पर हमारा x लगा हुआ है वहां हमें वैल्यू सब्स्टिट्यूट करनी है x is equal to 3। सो 12 into bracket 3 square minus 15 into 3 plus 3। 3 square means 3 3s are 9। सो नेक्स्ट स्टेप इज 12 into bracket 9 minus 15 into bracket 3 plus 3। 12 9s are 108, 15 3s are 45 plus 3। So we get 108 minus 45 plus 3 equal to 108 plus 3, both are the positive terms. So add the terms and we get 108 plus 3 is equal to 111 minus 45, and finally we get 66. So the value of polynomial for x is equal to 3 is equal to 66. Now one more step. For x is equal to 1 by 2. Once again, 12 into bracket x square minus 15x plus 3. So 12 into bracket, put the value of x 1 by 2. 1 half whole square minus 15 into 1 by 2 plus 3. 1 by 2 whole square, that means 1 1s are 1 and 2 2s are 4. So 12 into bracket 1 by 4 minus 15 into 1 by 2 plus 3. 4, so यहाँ पर डिवाइड भी है और 12 जो कि इंटीजर में है, इन दोनों के बीच में सिंपलीफाई होगा, 4 बचा 4 एंड 4 बचा 12, so we get in
is a 3 minus 15 ones are 15 by 2, मतलब minus 15 by 2 plus 3. अब 3 plus 3 दोनों integers हैं, so 3 plus 3 is equal to 6 minus 15 by 2. Now we apply the cross multiplication method and we get 6 twos are 12 minus 15 by 2. So 12 minus 15 is equal to minus 3 by 2 is our final answer. So dear students, ये था क्वेश्चन नंबर 4 किस तरह से करना है इसका एक्सप्लेनेशन, जिसमें सबसे पहले आपको सिंप्लीफाई करना है. यहाँ पर मल्टीप्लाई ऑफ द मोनोमियल बाय पॉलीनोमियल्स होगा और इसके बाद जो आपको वैल्यूज दी है उस वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करते हुए आपका जो आंसर आएगा उसके अंदर और इसकी वैल्यू इवैल्यूएट करनी है. तो किस तरह से करनी है ये आप अब अच्छे तरह से समझ गए होंगे. अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ. यहाँ पर फिर से एक बार मल्टीप्लीकेशन के बाद मोनोमियल मल्टीप्लाई बाय बायोनोमियल या फिर मल्टीप्लाई बाय द ट्राइनोमियल एंड इसके बाद अपने साथ में यहाँ पर कुछ बेसिक ऑपरेशंस भी करने हैं, जैसे कि एडिशन करना है या सब्ट्रैक्शन करना है. सबसे पहले हम देखेंगे एडिशन को. हियर p into bracket p minus q, q into bracket q minus r and r into bracket r minus p. That means यहाँ पर हमें तीन जगह पर ऑपरेशंस करने हैं, मल्टीप्लाई करने हैं, मोनोमियल को बायोनोमियल के साथ, मोनोमियल को बायोनोमियल के साथ, मोनोमियल को बायोनोमियल के साथ. और ये जो तीन आंसर्स मिलेंगे हमें इन तीनों के बीच में प्लस करना है. सो लेट्स स्टार्ट. p into bracket p minus q plus q into bracket q minus r plus r into bracket r minus p. Now bracket को open करें multiplication के साथ p into p is equal to p square, p multiply by minus q is equal to minus p q plus q multiply q is equal to q square plus minus minus q multiply r is equal to minus q r plus r into r is equal to r square plus minus minus once again r multiply p is equal to minus r. Now balance the terms, p square plus q square plus r square minus p q minus q r and minus r. So finally we get adding of p into p q, q into q r, q minus r, sorry, and r into r minus p. Finally we get p square plus q square plus r square minus p q minus q r minus r. एक और एडिशन देखेंगे. क्वेश्चन नंबर 5 का भी एड 2x into bracket z minus x minus y and 2y into z minus y minus x. फिर से एक बार वही काम करना है. या मोनोमियल्स को ट्राइनोमियल्स के साथ मल्टीप्लाई करना है, मोनोमियल्स को ट्राइनोमियल्स के साथ मल्टीप्लाई करना है और दोनों का जो रिजल्ट आएगा इसे एड करना है. सो 2x into bracket z minus x minus y plus 2y into bracket z minus y minus x. Now multiply one by one with 2x. So we get 2x into z is equal to 2xz minus 2x multiplied by minus x. So we get plus minus minus 2 into x x square. So minus 2x square, 2x multiplied by minus y and we get minus 2xy. From second operation, 2y multiplied by z, we get plus 2yz. Plus 2y multiplied minus y, plus minus minus 2 into y, minus 2y square, and 2y multiplied by minus x, and we get minus 2xy. Now, once again, add this down, minus 2x square, minus 2y square, minus 2xy, and minus 2xy. Now, add together, and finally, we get 2 negative integers, the sum of the 2 negative integers is always negative. So therefore, minus 2xy plus minus 2xy is equal to minus 4xy. Plus 2yz and last plus 2zx. तो ये था हमारा मल्टीप्लाई अ मोनोमियल विद द बायोनोमियल और मोनोमियल विद द ट्राइनोमियल्स के साथ एडिशन ऑपरेशन. अब हम देखने जा रहे हैं सब्ट्रैक्शन ऑपरेशन. क्वेश्चन नंबर 5 के अंदर डी दिया हुआ है. सब्ट्रैक्ट 3a
into bracket A minus B minus C minus 2B into bracket A minus B plus C from 4C into bracket minus A plus B plus C। तो यहां पर हमारे पास तीन ऑपरेशन है। सबसे पहले मोनोमियल को ट्रायनोमियल के साथ मल्टीप्लाई करना है, मोनोमियल को ट्रायनोमियल्स के साथ मल्टीप्लाई करना है, मोनोमियल्स को ट्रायनोमियल्स के साथ मल्टीप्लाई करना है। इसके बाद यहां पर 4c into bracket minus a plus b plus c, ये जो ऑपरेशन मिलेगा अक्सर मिलेगा, इसमें से हमें पहली दो पॉलिनोमियल्स प्रोडक्ट हैं उसको माइनस करना है। तो किस तरह से काम करेंगे बहुत अच्छी तरह से ध्यान दीजिएगा। सो लेट्स सी वंस अगेन वेरी केयरफुली, लिसन केयरफुली, आपका ध्यान बिल्कुल यहाँ पर बोर्ड की तरफ रखिए। सबसे पहले जिसमें से माइनस करना है उस प्रोडक्ट को लेके 4c मल्टीप्लाई ब्रैकेट माइनस ए प्लस बी प्लस सी माइनस, इसमें से किसे माइनस करना है पहले दो, सो माइनस बिग ब्रैकेट 3a इंटू ब्रैकेट ए प्लस बी प्लस सी माइनस 2b इंटू स्मॉल ब्रैकेट ए माइनस बी प्लस सी बिग ब्रैकेट ओवर स्मॉल ब्रैकेट। अब सबसे पहले हम इसे ओपन करेंगे 4c से मल्टीप्लाई करते हुए प्लस माइनस माइनस 4c इंटू ए इज इक्वल टू माइनस 4ac, 4c मल्टीप्लाई प्लस b एंड वी गेट प्लस 4bc, 4c मल्टीप्लाई प्लस c एंड वी गेट प्लस 4c स्क्वायर माइनस। अब बारी है बिग ब्रैकेट के अंदर सिंपलीफिकेशन करने की, तो बिग ब्रैकेट ऐसे ही रहेगा 3 मल्टीप्लाई a इंटू 3a स्क्वायर, 3 मल्टीप्लाई b इंटू 3ab, 3 मल्टीप्लाई c इंटू 3ac माइनस, जहां पर माइनस आएगा वहां पर ब्रैकेट ओपन करते हुए आपको साइन चेंज करना है, इस बात को याद रखिएगा। प्लस माइनस माइनस 2ab माइनस माइनस प्लस b इंटू b इज इक्वल टू प्लस 2b स्क्वायर माइनस 2b प्लस c प्लस माइनस माइनस 2bc बिग ब्रैकेट ओपन। इसके बाद वाले स्टेप में बिग ब्रैकेट को ओपन करेंगे और जो भी इनिशियल साइन है इंडिविजुअल साइन है उन सब साइन को चेंज करना होगा। पहले जो टर्म्स रिमेनिंग इसी साइन के साथ माइनस 4ac प्लस 4bc प्लस 4c स्क्वायर, नाउ अब साइन चेंज होगा बिग ब्रैकेट ओपन होते हुए माइनस 3a स्क्वायर माइनस 3ab माइनस 3ac प्लस 2ab माइनस 2bc स्क्वायर माइनस की जगह प्लस 2bc। अब हमें टर्म्स को अरेंज करना है, सबसे पहले माइनस 3a स्क्वायर, इसके बाद माइनस 2b स्क्वायर, उसके बाद 4c स्क्वायर। अब यहां से खास देखिएगा लास्ट काम करते हुए माइनस 3a एंड प्लस 2a, सो माइनस 3ab प्लस 2ab प्लस माइनस माइनस, यहां पर होगा माइनस की साइन बड़ी है और तीन में से दो निकाल के बचेगा माइनस ए बी, ये हुआ इसका सिंप्लीफिकेशन। चलो दूसरे टर्म्स को देखेंगे बीसी के बारे में, दूसरा देखेंगे हम अब बीसी के बारे में। देखिए यहां पर प्लस 2bc एंड प्लस 4bc दोनों के साइन सेम है, प्लस 4bc प्लस 2bc कुल मिलाकर 4 प्लस 2 6bc। ओके अब आखिरी बचता है ये है माइनस 4ac और इसके साथ दूसरा है माइनस 3ac, यहां पर दोनों नेगेटिव टर्म्स हैं इनका एडिशन करना है माइनस 4ac माइनस 3ac कुल मिलाकर 4 प्लस 3 इज इक्वल टू 7, सो फाइनली वी हैव माइनस 7ac। सो डियर स्टूडेंट्स इस सिंपलीफिकेशन को खास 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 समझ कर ध्यान दीजिएगा। फाइनली वी गेट माइनस 3a स्क्वायर माइनस 2b स्क्वायर प्लस 4c स्क्वायर माइनस ab प्लस 6bc माइनस 7ac, ये है हमारा फाइनल आंसर। So I hope so dear students you understand very well all the explanations। अब बारी है आपके होमवर्क को नोट करने की, सो प्लीज नोट डाउन योर होमवर्क टेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर 5, 6 एंड 7
पेज नंबर 145 से और एक्सरसाइज 9.3 इसके दोनों क्वेश्चन जो आज हमने एक्सप्लेन किए, क्वेश्चन नंबर 4 और 5 इसके ऑल सम्स कंप्लीट करने हैं। फिर से एक बार रिपीट करते हैं, टेक्सचुअल एग्जांपल 5, 6, 7 पेज नंबर 145 से और एक्सरसाइज 9.3 क्वेश्चन नंबर 4 और 5 ऑल क्वेश्चन आपको कंप्लीट करने हैं। आपका धन्यवाद करते हुए, थैंक यू वेरी मच एंड बाय बाय।